हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। यहाँ पर देखिए मम्मी अभी हल्दी छील रहे हैं, जो कि सर्दी खांसी का दवाई बना रहे हैं। आप लोग को पता ही होगा क्योंकि अगले व्लॉग वीडियो में बोले हैं मेरा बाबू, और ये भी दिखाए हैं वहाँ पे जब मम्मी छील रहे थे। ये अदवा है जो कि आदि देख सकते हैं आप लोग, छील के मम्मी पानी में डुबा के रखे हैं यहाँ पर बाल्टी में। उधर हल्दी छील रहे हैं, देख सकते हैं। और मेरा बाबू इधर जा रहे हैं। हे वरणवीर भी जग गए हैं, देख सकते हैं। जा रहे हैं मार्केट। इसको देखिए ये जग गया है तो इसको हम पहुंचा देते हैं सुंदर के पास में। सोचे तो हम ड्रेस अपना चेंज कर लेते हैं, फिर चले जाते हैं मार्केट। तो ये नया ब्लॉग्स वीडियो में आप लोग को स्वागत है। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हाँ, मैं भी बोल रही हूँ। तो आप लोग को आज दिखाएंगे। आज पूरा ब्लॉग्स मतलब पूरा ब्लॉग्स में वही रहेगा जो कि मम्मी इधर बना रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, यही हम दिखाएंगे। तो तब तक में आप लोग बने रहिए वीडियो में। आगे क्या करते हैं फिर दिखाते हैं। और यहाँ पर देखिए मम्मी हल्दी छील चुके हैं और इधर जो कि अदरक है कूट रही है, देख सकते हैं ओखली में कूट रही है। और इधर है रखा हुआ, तो कूट लेती है मम्मी अदरक, उसके बाद हल्दी कूटती है, फिर दिखाते हैं। जिसको खांसी सर्दी है ये भी सीखना यहाँ आके खाना। हाँ तो ठीक है, तब तक में बने रहिए। और मम्मी अदवा और अदरक और ये हल्दी कूट चुके हैं और यहाँ पर देखिए पीस रहे हैं हल्दी को। यहाँ पर फिर से देख सकते हैं। बैक कैमरा से इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि आगे कैमरा से फ्रेश नहीं आ रहे हैं उतना, इसलिए बैक कैमरा से हम दिखा रहे हैं। और ये घर में देख सकते हैं पूरे धुआं धुआं है। इधर मम्मी कढ़ाई बैठा दी है जो कि यहाँ पर इसमें तेल डालिएगा कि मम्मी घी तेलो डालेंगे घी डालेंगे, दोनों चीज़ डालेंगे, घी और तेल दोनों डालेंगे। मम्मी को धुआं भी बहुत ज़्यादा लग चुका है। इधर देखिए जान, इधर देखिए अदरक जो कि मम्मी कूट करके रखे हैं, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। मम्मी इसको कितना मेहनत से पहले धोई, पहले उखाड़ के लाई, उसके बाद धोई, छीली, उसके बाद पानी में भिजाई, फिर से उसके बाद कूटी इसको। फिर इधर इसको भी वैसे ही की। ये हल्दी है और ये अदरक है, देख सकते हैं। और इधर कढ़ाई बैठाई है जो कि मम्मी यहाँ पर इसमें डालेगी घी और तेल। तो देखते हैं मम्मी क्या सब डालती है इसमें और कैसे बनाती हैं, वो सब भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो तब तक में आप लोग बने रहिए वीडियो में। और यहाँ पर देखिए मम्मी कढ़ाई में घी डाल चुके हैं और तेल डाल रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सारे चीज़ मम्मी तैयारी करके रख चुके हैं और डाल रहे हैं, देख सकते हैं। उधर जो कि हम सुबह में खाना बनाए थे। इस रूम में पता नहीं क्यों इतना अंधेरा लगता है, पूरे अंधेरा अंधेरा दिखाई देता है। तो मम्मी बनाते हैं, आप लोग देखिए, बने रहिए लेकिन वीडियो में देखिए। देख सकते हैं। अब अदरक डालेंगे मम्मी। अदरक डाल दिए हैं तेल और घी में। कितना सुंदर लग रहा है देखने में, देख सकते हैं। इधर जो कि चक्की रखा है उसके उसी में डालने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छा है। ये तो गुड़ वाला डलाता था ना मम्मी पहले, गुड़ वाला। अब के बारी पूरे चक्की वाला डला। हाँ मम्मी बोल रही है अच्छा वाला मतलब असली है, तो यही डलाता है। ये डलाने से अच्छा लगता है। मेरे घर में ना हर एक साल बनता है ठंडा के टाइम में। जैसे ठंडी का मौसम आया हर एक साल बनते हैं। अगले साल भी बने थे, अगले साल तो 2 की 3 बार बने थे। ऐसे ही मम्मी बना करके और टिफिन में
बंद करके रख देते हैं उसको, और हर रोज़ वही गरम कर करके खाते हैं। सबको गरम करते हैं और सबको खिलाते हैं, गरम कर लेते हैं सबको खिलाते हैं। थोड़ा पकेंगे उसके बाद हल्दी डालिएगा। इधर देखिए मम्मी थोड़ा पकते हैं उसके बाद हल्दी डालेंगे मम्मी। तो ठीक है, हल्दी डालते हैं फिर दिखाते हैं। और अभी देखिए आप मम्मी हल्दी डाल रहे हैं। थोड़ा पके हो उसके बाद हल्दी डालें। अब उसको मिक्स करेंगे। सबको घर में सर्दी खांसी लगे हैं तो मम्मी सोचे क्यों नहीं फिर से वही बनाते हैं। तो देख सकते हैं सब बना के खाना इसलिए सब आप लोग, मम्मी बोल रहे हैं कि आप लोग भी इसमें बना करके खाइएगा अपने अपने घर में, सर्दी नहीं लगेगा। ठंडा का मौसम है मम्मी का कहना है, और सर्दी नहीं लगेंगे आप लोगों को। देख सकते हैं आगे के कैमरा से इस रूम में मतलब क्लियर दिखाई नहीं देते हैं, उतना अच्छा भी नहीं लगते हैं, इसलिए हम बैक की कैमरा से दिखा रहे हैं। देखिए नज़दीक से देखने में कितना सुंदर लग रहे हैं, और भी ज़्यादा सुंदर लगेंगे। इसका कलर मतलब चेंज हो जाएंगे जब ये शक्कर डालेंगे मम्मी। तो इधर मेरा रणबीर जो कि हमको परेशान करके रखे हैं, भाग जाते हैं उधर। एक रहते हैं इधर, उठा करके यहाँ पर लाते हैं, हंस के साथ में खेल रहे हैं। यहाँ पर देखिए रणबीर यहाँ आओ, देखिए वहाँ पे हंस के साथ में जो कि खेल रहे हैं। और इधर का फूल देखिए कितना प्यारे प्यारे लग रहे हैं फूल सब, देख सकते हैं, जो कि मेरा बाबू लगाए हैं। यहाँ से वहाँ तक गेंदा फूल है, बहुत सुंदर लग रहे हैं। वो कोना में मुर्गा फूल है। रणबीर इधर आओ बेटा, रन्नू। और हम फिर मम्मी की ओर चलते हैं, रणबीर को ही छोड़ देते हैं और आप लोग को पूरा वीडियो दिखाने का मतलब कोशिश कर रहे हैं मम्मी कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का बन चुके हैं। तो ठीक है मम्मी डालते हैं शक्कर, उसके बाद दिखाते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं मम्मी शक्कर डाल रहे हैं उसमें, देखिए देख सकते हैं, और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। अगले बार बनाए थे मेरे घर में, हम नहीं खाते थे क्योंकि हमको बाबू हुआ था, तो मतलब ऑपरेशन करके हुआ था बाबू, तो गर्म चीज़ उतना नहीं खाया जाता है। आपके बाद तो ठंडा है सब खाएंगे, और मेरे बाबू को सर्दी भी बहुत ज़्यादा लगे हैं। देखिए मम्मी हल्दी डाल चुके हैं शक्कर, अब उसको चला रहे हैं। शक्कर गल जाते हैं फिर दिखाते हैं। और मम्मी का यहाँ पे शॉट जो कि बन चुके हैं, बन के तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह का बन चुके हैं। यहाँ पर देखिए कितना सुंदर लग रहे हैं देखने में। अब इसको मम्मी ये टिफिन में डाल करके रखेंगे और ढक्कन लगा देंगे। देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है ना देखने में। पहले किस तरह का था और अभी कलर चेंज हो चुके हैं। तो आप लोग के घर में बनते हैं इस तरह से, तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा किसके किसके घर में बनते हैं और किस तरह से बनते हैं। आप लोग ज़रूर कमेंट में बताइएगा लिख करके, मतलब किस तरह से बनते हैं आप लोग के घर में सर्दी खांसी का दवाई। मेरे घर में तो मतलब हर एक साल बनते हैं, और ये ख़त्म होंगे तो फिर मम्मी बनाएंगे, क्योंकि ये हर एक साल 2 बार 3 बार बनते हैं मेरे घर में ये सौंठ। और आप लोग इसको किस नाम से बुलाते हैं, मतलब किस नाम से मतलब बुलाते हैं, वो भी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
तो अभी हम और मम्मी खाना खाते हैं, फिर बताते हैं आप लोग को कि मतलब इसका टेस्ट कैसा है। तब तक में आप लोग बने रहिए। और अभी हम खाना निकाल के ला चुके हैं यहाँ पर, और हम मम्मी खा रहे हैं। देखिए इधर हम पहले चप्पल खोल लेते हैं, इसके बाद इधर देखिए हम लोग का भोजन आज का देख सकते हैं। देखिए उधर रणवीर को खिला है। जिसका खाना है आइए खाइए। जिसको खाना है आइए मेरे घर। और देखिए मम्मी वही खा रहे हैं। क्या है मम्मी? ये सोठी है, कैसा अदुआ लगा? है, बहुत अच्छा लगता है। देखिए मम्मी बना करके और खुद भी खाने लगे, और देखिए हमको भी दी। हम टेस्ट करते हैं, देख सकते हैं पहले कैसा लगा। मम्मी टेस्ट कर रहे हैं। कैसा है टेस्ट मम्मी? बहुत अच्छा है। मम्मी बोल रहे हैं बहुत अच्छा। और अभी हम खाए नहीं। देखिए उधर रणवीर को भी खिला रहे हैं। और लीजिएगा तो ले लीजिए। क्या है रे उतना? पेटों से ताव देगा। उतना नहीं खाएंगे इसीलिए बोले ले लीजिए थोड़ा सा। नहीं लेंगे, ये हम वैसे खाता है थोड़ा थोड़ा सा कि हाँ ये थोड़ा थोड़ा खाया जाता है, और हम बहुत ज़्यादा ले लिए हैं। वैसे भी हमको गर्म चीज़ नहीं बोले हैं उतना खाने, ठंडा ठंडा चीज़ बोले हैं खाने। आप लोग को पता ही होगा हमको कुछ प्रॉब्लम है इसलिए। और देखिए आज का ब्लॉग वीडियो में आप लोग देखे होंगे, मतलब सुबह में हम क्या सब बनाए थे यहाँ पे। ले। और ये जो रोटी देख रहे हैं, ये जो घी में जो तल रहे थे, ये अगले ब्लॉग वीडियो में आप लोग देखे होंगे। तो मेरा बाबू वही छोड़ के गए हैं मेरे लिए, क्योंकि कुछ ना कुछ मतलब जो चीज़ भी खाते हैं कुछ ना कुछ छोड़ के जाते हैं अपना जूठा, और हम खाते हैं बाद में। मेरे लिए रख देते हैं। और रणवीर को इधर देखिए, हलवा देखिए। पहले का जमाना में ऐसा हलवा पूछबो न करता। तो आजकल तो वो भी नहीं मिलता है। अमृत है, अमृत। क्या बोल रहे हैं मम्मी? खिलाने बोल रहे हैं कि क्या? देखिए कैसे देख रहे हैं। क्या हुआ बेटा? ले पापड़ ले। देखिए खाते खाते इसको क्या हो पापड़ गया। लो। खाने में ये पीछे नहीं हटते हैं, ये गब्बर सिंह है। देख सकते हैं, देखिए किस तरह से खा रहे हैं। अरे भर दिन मतलब खाते रहते हैं, खाने में पीछे नहीं हटते हैं। जो चीज़ अच्छा। खिलाइए, मीठा छोड़ के सिर्फ जो चीज़ खिलाइए सब चीज़ खाते हैं। तीखा जितना दीजिए सब खाते हैं, चटपटा चीज़ है। लेकिन मीठा चीज़ कुछ नहीं खाते हैं। मिठाई उठाई दीजिएगा नहीं खाते हैं मेरा रणवीर। इसीलिए तो मेरा रणवीर का शरीर भी है, गब्बर सिंह है, फॉर्म है। देखिए कैमरा में देख रहे हैं रणवीर। कैमरामैन इधर फोकस करो। क्या नहीं बोल रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो हम और मम्मी फटाफट खा लेते हैं, फिर आगे क्या करते हैं फिर दिखाते हैं आप लोग को। तब तक में आप लोग बने रहिए वीडियो में। और खाना सब खा के थोड़ा देर बैठे, उसके बाद आ गए छत पर। देखते हैं हम गेहूँ चला रहे हैं, तो गेहूँ को ला रहे हैं। देखते हैं यहाँ पर गेहूँ है, फिर भी गेहूँ है, उधर चावल है, और यहाँ पर धान है जो कि मम्मी सुखाए हैं, धो करके सुखाए हैं इसको। देख सकते हैं हम कल ही धोए थे इसको, और चावल मम्मी आज धोई है। खाना वाना खाई, उसके बाद धोई, फिर आई सुखाने, और थोड़ा देर के बाद हम आए इसको लारने। देख सकते हैं और यहाँ पर हम बैठे हुए हैं, यहाँ पे जो कि तेरा दी थी दादी आते वक्त पेड़ा दी थी, और इसको हम थोड़ा खाते हैं। दादी के यहाँ मतलब भैंस कल की परसों बच्चा दिए हैं, तो दादी के यहाँ अभी हम लोग के यहाँ तो नहीं लगता है दूध, आप लोग को पता ही होगा, हम लोग का नहीं लगता। और दादी दिए हैं पेड़ा दादी के यहाँ, क्योंकि बहुत सारे दूध होते हैं, बगल ही में घर है, हम लोग का दिया था। और दूध देते हैं, उस रोज भी दिए थे 1 लोटा। तो देखते हैं, हम आज का ही काम करने आए थे। बैक कैमरा आप लोगों को दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये धान है जो कि मम्मी सुखाई है, उधर चावल है, वहाँ पर गेहूँ है, फिर गेहूँ है, चावल।
4 चीज़ सुखाई मम्मी यहाँ पर, मतलब 3 चीज़। फिर हम खा लेते हैं फटाफट, हम जाते हैं। मेरा बाबू भी घर पे नहीं है, तो आप लोग को पता ही होंगे कि मेरा बाबू भी घर पे नहीं है। हर रोज़ जाते हैं दुकान पर और आज भी गए हैं हर रोज़ की तरह। तो वीडियो भी मेरा काफ़ी लंबा हो रहे हैं, तो आज का वीडियो यहीं तक रखना चाहते हैं और आज के लिए इतना ही। तो अगले दिन मिलते हैं, आज के लिए इतना ही, बाय बाय। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि किसके किसके घर शॉर्ट बना है।